गहरे बादल हैं काले। अस्सलामुअलैकुम यार, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। मैं मलिक मुख्तियार और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मलिक जंपरी व्लॉग। यार सुबह सुबह का टाइम है, इस वक्त 8 हो रहे हैं। मौसम भी आप चेक कर सकते हैं। मौसम भी ज़बरदस्त बना हुआ है, बादल बने हुए हैं, ये चेक करें। खूबसूरत मौसम के साथ आज का व्लॉग का करते हैं स्टार्ट। तो आज का व्लॉग स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को करते हैं सब्सक्राइब, बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारे न्यू आने वाली वीडियो अब तक आसानी से पहुँचती रहे। अभी भी बादल बने हुए हैं। रात को बहुत ज़्यादा हवा चली, रात सारी गर्म हवा थी। अब हवा तो नहीं है लेकिन बादल अभी भी बने हुए हैं। मौसम आप चेक कर सकते हैं। तो ये रहा वही किन्नू का पौधा, किन्नू आप छोटी छोटी चेक कर सकते हैं। आपको आगे अनार भी दिखाते हैं कितना बड़े हो गए हैं, ये चेक करें यार माशाल्लाह। ये भी दिन ब दिन बड़े हो रहे हैं। ये देखें यार अनार चेक करें यार, ये देखें नीचे भी लगे हुए हैं। ये देखें यार, ये रहा अनार का पौधा माशाल्लाह। इस साइड पर भी देखें यार, ये देखें ये रेड भी हो रहा है। ये देखें ऊपर से भी चल रही है। जहाँ पर बच्चों को स्कूल छोड़ते हैं तो मिलते हैं मेरे आपको बाद में। फाइनली बार जो नहर वाला रोड टूटा हुआ था वो भी बन चुका है, ये देख सकते हैं। तो मैं यहाँ से गुजर रहा था, मैंने सोचा घर के साथ व्यू शेयर करते हैं। ये मंडी वाला रोड है, न्यू मंडी जहाँ पर बन रही है सब्जी मंडी, और रोड भी बन चुका है, ये चेक कर सकते हैं। सुबह के 8:30 का टाइम है। ये न्यू रोड बनाया है वो रही और सामने मंडी। ये दुकानें वगैरह बन रही हैं, शेड वगैरह बने हुए हैं, चेक करें। रोड भी ऑलमोस्ट बन गया है टोटल। ये देखें ये रास्ता निकलता है बाईपास की तरफ। नहर का व्यू भी आप चेक कर सकते हैं, नहर भी फुल है। A few moments later. फाइनली वे पहुंच गए हैं शॉप पर, इसकी करवाते हैं ट्यूनिंग, ये चेक कर सकते हैं। फिर इसकी सर्विस वगैरह भी करवानी है। दे हाल मिस्त्री तकड़ा बदे ट्यूनिंग तो कर इसकी करवाते हैं ट्यूनिंग, मोबाइल वगैरह चेंज करवाते हैं, फिल्टर वॉश करवाते हैं, फिर इसकी सर्विस भी करवानी है। कंडीशन भी आप चेक कर सकते हैं। ये देखें मिट्टी मिट्टी हुआ पड़ा है। ये देखें इसको सेट करते हैं और फ्लश करते हैं, सर्विस वगैरह कर ओके करते हैं आज इसको। ये हमारा जमपुर रोड फैसल नवेज पेट्रोल पंप। इसका फिल्टर की कंडीशन आप चेक कर सकते हैं, मिट्टी मिट्टी हुए पड़ा है। इसको अब वॉश करेंगे और पेट्रोल से, ये चेक करेंगे। A few moments later. फ्रंट हो गया या अभी अंदर हो रहा है, ये चेक करें।
ट्रेनिंग करवाने के 1-2 घंटे के बाद मौसम आप चेक कर सकते हैं। हमारे इलाके का काफ़ी गहरे बादल बने हुए हैं, ये चेक करें। ज़बरदस्त मैं खड़ा हूँ पेट्रोल पंप पर, बारिश भी आ रही है आहिस्ता आहिस्ता। मैं जा रहा हूँ घर की तरफ, ये चेक करें, इस तरफ से बादल कम है, इस तरफ गहरे बादल हैं। मौसम ज़बरदस्त बना है, हवा भी ठंडी चल रही है, लगता है कहीं पर बारिश हो। और ये चेक कर सकते हैं यार, तो मैं आ गया जरा पंप से थोड़ा सा दूर, आपको दूर से दिखाते हैं यार। ये देखें यार, गहरे बादल हैं काले, हवा भी चल रही है। ये रहा यार भट्ठा, माशाल्लाह। कैसा लगेगा मौसम कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इस तरफ से देखें यार, हवा चेक करें, ये देखें यार माशाल्लाह। A few inches later. हवा की वजह से बिजली हो गई थी खराब, तो अब डबल आया हुआ है बिजली को सेट करने के लिए। ये चेक कर सकते हैं हमारा ट्रांसफार्मर हमारे घर से थोड़ा सा दूर है, 6-7 सामने है बिल्कुल। इसको क्या हुआ है, ये हमारा ट्रांसफार्मर है। हवा बहुत ज़्यादा तेज़ थी इसलिए वो अभी लग कर बहुत